बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल मेहरिया डेयरी फार्म। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं मेरे सारे दोस्त अहबाब खैर वफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह आबाद से शाद रखे। दोस्तों, 21 अगस्त 2024 बरोज़ बुध, तो माशाल्लाह आज एक न्यू लाट के साथ, न्यू सेशन के साथ एक बार फिर हाजिर हुए हैं। माशाल्लाह आज की जो लाट है टोटल 8 बछड़ियाँ हैं और खाली बड़ी बछड़ियाँ हैं, सीमन के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी वीडियो देख सकें। बाकी सौदा आपका और मेरा नसीब का है। एक एक जानवर की भी मैं आपको तसल्ली करवाऊँगा। और जितनी जो लाट है मेरे पास 8 बछड़ियों की सारी सर से ओरिजिनल मोनी है और खीरी और 2 दांत, कोई इनमें 4 दांत नहीं है। माशाल्लाह बड़े बड़े स्ट्रक्चर में इम्पोर्टेड टॉप क्वालिटी की फ्री हैं, जिसमें डच फ्रीजियन, रेड फ्रीजियन, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन, हर नस्ल का, हर प्योरिटी का जानवर आपको सिर्फ और सिर्फ मेहरिया डेयरी फार्म पे ही मिलेगा। जो हमारी लोकेशन है वो ज़िला लिया, शहर फतेहपुर शहर से 3 किलोमीटर मगरब वाली साइड पे हमारा फार्म है। बाकी मज़ीद मालूमात लेने के लिए आप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, जो नंबर स्क्रीन पे फ्लैश कर रहा है। जी दोस्तों, लाट की जो खूबसूरत बछड़ी है इम्पोर्टेड रेड फ्रीजियन नंबर 1 बछड़ी में आपको जो चेक करवा रहा हूँ, माशाल्लाह खीरी बछड़ी है। टोटल इनकी जो एज होगी तकरीबन 14 मंथ की बछड़ी है। माशाल्लाह प्योर रेड फ्रीजियन इम्पोर्टेड टॉप क्वालिटी की फर है। दोस्तों, ब्रीड पे फोकस करना है। माशाल्लाह ब्रीड चेक करें, प्रिंट ठप्पा देखें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत नयाब ही फर है। आज की जो लाट थी उसकी खूबसूरत बछड़ी नंबर 1 में आपको चेक करवा रहा हूँ। तो साथ साथ में आपको एक एक जानवर की डिमांड भी बताता जाऊँगा। दोस्तों, मुँह से खीरी बछड़ी है माशाल्लाह। तो मैं आपको इनको पहले थान चेक करवा लूँ। देखियो खूबसूरत थान लगे हुए हैं, मुठ भर थाना है। इसकी असाला चेक करें, गरीबत देखें, माशाल्लाह बहुत शराफत की बछड़ी है, शरीफ बछड़ी है। दोस्तों, इसकी जो डिमांड हमने रखी हुई है 2,40,000, इसमें हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। तो टोटल 8 बछड़ियों की लाट थी। नंबर 1 बछड़ी में आपको चेक करवा रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हेड जोड़ देखें इनके, माशाल्लाह प्रिंट ठप्पा देखें, नयाब हीरा है। तो 2,40,000 इसकी प्राइस हमने रखी हुई है। बाकी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। इधर ले जाओ। तो वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और मेरे पेज को फॉलो करना है। चेक करें, चला फिर आके मैं आपको चेक करवा रहा हूँ, चेक करते हैं। नंबर 2 बछड़ी चेक करें, लाट के माशाल्लाह इम्पोर्टेड अमेरिकन ब्रीड, माशाल्लाह टॉप क्वालिटी की हिफर है। दोस्तों, मुंह से खीरी, इनकी जो एज है तकरीबन 14 से 15 मंथ की ये बछड़ी है। इसका पुट्ठा पोड़ा चेक करें, माशाल्लाह प्रिंट ठप्पा देखें। ब्रीड पे आपने फोकस करना है, ये होती है ब्रीड माशाल्लाह। तो मैं इनका आपको थन भी चेक करवाता हूँ, बहुत खूबसूरत थन लगे हुए हैं। इम्पोर्टेड टॉप क्वालिटी की हिफर है, मुँह से ये भी खीरी है। 14 से 15 मंथ की ये बछड़ी है। दोस्तों, इसकी जो डिमांड है वो 2,15,000 है। इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। सर से ओरिजिनल मोनी। आज की जो लाट खूबसूरत लाट है, लाट की नंबर 2 बछड़ी में आपको चेक करवा रहा हूँ। माशाल्लाह फेस चेक करें, इनकी खूबसूरती देखें, प्रिंट ठप्पा देखें, ये होती है ब्रीड माशाल्लाह। तो बछड़ी नंबर 3 माशाल्लाह बड़े बॉडी स्ट्रक्चर में, माशाल्लाह रेड फ्रीजियन, माशाल्लाह ठप्पा चेक करें, ब्रीड चेक करें, इनका फेस देखें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हिफर है। तो पुट्ठा पोड़ा चेक करें, माशाल्लाह इम्पोर्टेड टॉप क्वालिटी की हिफरे हमारे पास मौजूद होते हैं। 4 थान लगे हुए हैं हर बछड़ी का, माशाल्लाह सर से ओरिजिनल मोनी है लंबट। तो लाट के नंबर 3 बछड़ी में आपको चेक करवा रहा हूँ, प्योर रेड फ्रीजियन, माशाल्लाह खूबसूरत हिफर है। दोस्तों, इसकी जो डिमांड है 2,50,000, इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। तो सब आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज को फॉलो करें। माशाल्लाह खूबसूरत हिफर है लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। टोटल जो हमारे पास लाट है 8 बछड़ियों की लाट है। तो एक 4 दांत, बाकी सब की सब खीरी और 2 दांत, माशाल्लाह बड़ी बछड़ियाँ सिमन के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो मैं आपको आज चेक करवा रहा हूँ, माशाल्लाह लंबा टोर देखें, चाल ढाल देखें, जानवर की चमक देखें, प्रिंट ठप्पा देखें। वापस ले आओ इधर, जानवर का फेस ब्यूटी देखें, माशाल्लाह। दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। दोस्तों, बछड़ी नंबर 4 चेक करें, माशाल्लाह प्योर ब्रीड के साथ पिंक नोज में, सर से ओरिजिनल मोनी, माशाल्लाह बड़ी बछड़ी है, सिमन के लिए बिल्कुल रेडी है। तो आज की जो लाट है, लाट के नंबर 4 बछड़ी में आपको चेक करवा रहा हूँ, इधर तो माशाल्लाह खीरी बछड़ी है। तकरीबन इनकी जो एज होगी 15 से 16 मंथ की ये बछड़ी है। इसकी जो डिमांड है 2,10,000, इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी।
वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और पेज को फॉलो करना है। तो माशाल्लाह अच्छे जानवर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। जो हमारी लोकेशन है वो ज़िला लिया शहर फतेहपुर शहर से 3 किलोमीटर मगरब वाली साइड पर हमारा फार्म है। बाकी मज़ीद मालूमात लेने के लिए आप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं जो नंबर स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है। जी दोस्तों, बछड़ी नंबर 5 कमांडो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ब्रीड है। दोस्तों ऐसे जानवर जब तैयार होते हैं तो यकीन कर लो कोई 7 लाख का सेल होता है, कोई 8 लाख का सेल होता है। मदर मिल्क रिकॉर्ड वाली हिफरे हैं, तो इंशाल्लाह फर्स्ट सुबह पे 25 प्लस मिल्क करेंगी, दूध करेंगी। तो थन हवाना देखें माशाल्लाह, ब्रीड पे आपने फोकस करना है। इसकी लंबाई देखें, जानवर की खूबसूरती देखें, नस्ल देखें माशाल्लाह। मुंह से ये 2 दांत है, बड़े बॉडी स्ट्रक्चर में, हैवी हाइट, हैवी लेंथ माशाल्लाह। कमांडो नस्ल दोस्तों, इसकी जो डिमांड है 2,75,000 है। इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और मेरे पेज को फॉलो करना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह का कमेंट्स भी ज़रूर कर लिया करें। मैं आपकी खिदमत में अच्छे जानवर लेकर आता हूँ, बाकी सौदा आपका और मेरा नसीब का है। तो जानवर नंबर 6 चेक करें माशाल्लाह, क्रॉस ब्रीड है माशाल्लाह, अच्छा क्रॉस है। इसमें बड़े बॉडी स्ट्रक्चर में माशाल्लाह, बड़ी बछड़ी है, लंबाई चौड़ाई देखें, दोनों साइडों से मैं आपको तसल्ली करवाऊँगा। प्रिंट ठप्पा चेक करें माशाल्लाह, क्रॉस ब्रीड है लेकिन अच्छा क्रॉस है माशाल्लाह। दूध के लिहाज से ये गाय अच्छी बनती है। इनका हवाना चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत हवाना है। दोस्तों बछड़ी नंबर ये 6 चेक करवा रहा हूँ मैं आपको। तो ये भी मुंह से 2 दांत है। इसकी भी डिमांड 2,75,000। इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। पिंक नोज़ में माशाल्लाह खूबसूरत हिफर है। वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और पेज को फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपको चला फिरा के भी जानवर चेक करवा रहा हूँ माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत हिफरे मेरे पास मौजूद हैं। तो आप हमारे फार्म का विज़िट भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। हमारी हर किस्म की गारंटी होती है। तो चेक करवा रहा हूँ 7वां नंबर, जर्सी और फ्रीजियन क्रॉस माशाल्लाह, अच्छा क्रॉस है। जर्सी और फ्रीजियन 50-50 माशाल्लाह, तो अच्छी ब्रीड है माशाल्लाह। बड़े बॉडी स्ट्रक्चर में दोस्तों, ये मुंह से 4 दांत है लेकिन यूट्रस बच्चेदानी की हमारी गारंटी है। तो बड़ी बछड़ी है माशाल्लाह। तो इनका कलर देखें, खूबसूरती देखें जानवर की। तो इसकी जो डिमांड है 2,05,000। इसमें भी हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी। खूबसूरत हिफरी हैं दोस्तों। आज की जो लाट की मेरे पास 8 बछड़ियाँ थी, तो नंबर मैं आपको 7 चेक करवा रहा हूँ। तो जर्सी और फ्रीजन क्रॉस माशाल्लाह खूबसूरत हिफर है। जो 8वीं बछड़ी थी वो मैं भी आपको चेक करवा दूँ, लेकिन वो अभी हमारी सेल हो गई है। आज की लाट की जो 8 बछड़ियाँ थी, 8 में से 1 सेल हो गई है, 7 रह गए हैं। तो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है और पेज को फॉलो करना है। तो दोस्तों 8 जो बछड़ियाँ थी ये सेल हो गई है। अल्लाह इनके नसीब में करे जिसने ली है। तो लाट में 8 बछड़ियाँ थी लेकिन मैं आपको जो शौक करवाया है 7 बछड़ियों को मैंने शौक करवाना है। तो ये सेल हो गई, अल्लाह इनके नसीब में करे। माशाल्लाह खूबसूरत लाट थी हमारे पास, 7 बछड़ियाँ हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और पेज को फॉलो करना है। तो लाट में जर्सी फ्रीजियन, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन, इंपोर्टेड रेड फ्रीजियन, टॉप क्वालिटी की हिफरें हमारे पास मौजूद थी। तो वीडियो को लाइक शेयर आपने ज़रूर करना है, पेज को फॉलो करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।